भाई 60,000 रुपए में गेमिंग और एडिटिंग स्ट्रीमिंग करवा दूंगा बढ़िया पीसी बिल्ड के साथ में। आइए इस पीसी बिल्ड की कॉन्फ़िगरेशन चेक करो। Ryzen 5 का प्रोसेसर है जो कि आपका 5506 को 12 की परफॉर्मेंस के साथ में मिल जाता है। ग्राफिक कार्ड जोटेक गेमिंग का यूज करे, इसमें 3050 8GB ग्राफिक कार्ड यूज कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में रैम यूज करे 8GB की DDR4, एसएसडी में यूज करे 256GB साटा, मदरबोर्ड यूज कर रहे हैं MSI का B450 जो कि 2 रैम स्लॉट के साथ में आ जाता है, और पावर सप्लाई कोकोनट की 550 वोल्ट 80 प्लस ब्रोंज यूज कर रहे हैं। कैबिनेट बढ़िया प्यारा सा 4 फैन का एक ARGB यूज कर रहे हैं इस पीसी बिल्ड में। टोटल बिल्ड की कोस्ट 60,000 रुपए आपको मिल जाएगी। अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड बाय करना चाहते हो तो दिए गए नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो।